एक बार की बात है, एक कुत्ते को रास्ते में एक हड्डी मिली। वो बहुत खुश हो गया। हड्डी को मुंह में दबाए हुए कुत्ता खुशी-खुशी घर की तरफ जा रहा था। जब कुत्ता पुल पर पहुंचा और नीचे पानी में देखा, तो उसे अपनी ही परछाई दिखाई दी। उसने नीचे देखा और सोचा कि यह दूसरा कुत्ता है। उसकी हड्डी तो और भी बड़ी है। कुत्ते के मन में लालच आ गया। अगर मैं उस कुत्ते की हड्डी भी ले लूं, तो मेरे पास 2 हड्डियां हो जाएंगी। उसने दूसरे कुत्ते पर भौंकने के लिए अपना मुंह खोला। जैसे ही उसने मुंह खोला, उसकी अपनी हड्डी पानी में गिर गई और बहती चली गई। अब कुत्ते के पास कुछ भी नहीं बचा था। वह दुखी होकर वापस चला गया। लालच हमेशा नुकसान देता है। जो हमारे पास है, उसकी कदर करनी चाहिए।